नमस्ते। जानी यूट्यूब में आप लोग को स्वागत है। हेलो फ्रेंड, आप लोग को स्वागत है कांडिया वाटरफॉल। आज हम घूमने जा रहे हैं कांडिया वाटरफॉल। आप लोग देखिए कांडिया वाटरफॉल की नज़ारा। ये कांडिया वाटरफॉल उड़ीसा में है। उड़ीसा के मयूरभंज डिस्ट्रिक्ट के बॉर्डर में ही है, जो झारखंड का बॉर्डर है वहीं पे है। कांडिया वाटरफॉल वाराणसी से लगभग 60-65 किलोमीटर दूर है। पिकनिक के लिए बहुत अच्छा जगह है कांडिया वाटरफॉल। चारों तरफ जंगल है, यहाँ पे बीच में ही है कांडिया वाटरफॉल।
ये भिडियोटी आपको केमती लगिला कमेंट जनातु और आपण मैंने आप निज चैनल जर्नी को सब्सक्राइब एंड लाइक एंड शेयर करूँ। धन्यवाद।